ये मिसिंग कर रही है गाड़ी, इसके सिलेंडर नहीं काम कर रहे प्रॉपर। दे जाई ये मसला है गाड़ी। अब इसको चेक करते हैं क्या मसला निकलता है। अस्सलाम वालेकुम। ये गाड़ी है मित्सुबिशी की लांसर सीडिया। तो इसका मसला ये आ रहा है, गाड़ी स्टार्ट करते हैं ना तो गाड़ी के सिलेंडर प्रॉपर नहीं काम कर रहे। 2 सिलेंडर प्रॉपर काम नहीं कर रहे। मैकेनिक ने हेड भी कर लिया, इसका इंजन चेक कर लिया खोल के, मगर मसला हल नहीं हुआ। अब आइए हमारे पास, इसको चेक करते हैं। सबसे पहले तो इसको स्कैनर लगाते हैं। स्कैनर में तो नहीं कोई एरर आता, फिर चेक करते हैं। स्कैनर कनेक्ट किया है। केम शाफ्ट क्रैंक इंजन कूलेंट इनटेक, ये सब एरर आ रहे हैं। पहले तो इसको रिमूव करते हैं। नो ट्रबल है, सलमा आते हैं। स्टार्ट किया है मगर गाड़ी वैसे ही मिसिंग कर रही है। कोड दोबारा चेक करते हैं, कोड तो नहीं कोई आया। नोट ये मिसिंग कर रही है गाड़ी, इसके सिलेंडर नहीं काम कर रहे प्रॉपर। दे जाई ये मसला है गाड़ी। अब इसको चेक करते हैं क्या मसला निकलता है। फ्यूज बक्स का खोला है, फ्यूज बक्स की हालत आप देख सकते हो, ये बाहर से। इसको चेक करते हैं क्या है। ये पुराना एडियो है, इसके ऊपर मसला ये करिए, देखो सिलेंडर वर्क नहीं सही कर रहे। कोयले भी करंट आ रही, पल्स भी आ रही है, मगर वर्क नहीं सही करते, ये मिसिंग कर रही है। इसके ऊपर सिर्फ एक सिलेंडर है, ये वाला सही काम करता है बस बाकी इनमें से कोई भी सही वर्क नहीं करता। 3 क्वालों के अंदर ये 2 ग्रिप है। इसके अंदर सप्लाई हमारी आएगी, ये दूसरी तार के अंदर स्विच का करंट आ रहा है। ये रेड के अंदर ब्लू आ रही है, एक इसके अंदर करंट आ रहा है हमारा ये वाला, और दूसरा हमारा ये रेड के अंदर इधर भी ब्लू आ रही है। ये इसके अंदर भी 2 नंबर तार है, ये दोनों के अंदर हमारा स्विच का करंट आ रहा है। सप्लाई इसकी मुकम्मल है। अब इसका एडियो लगाते हैं तो फिर चेक करते हैं। ये एडियो है जो बलालगंज से लाए हैं हम। एडियो लगाते हैं इसको। टी पकड़ा दे 10 की लग गया। सलाम यार भेजे। ये हमारी अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी क्लियर है। इसका मसला ही शेड्यूल का ही निकला है। पहले सिर्फ 1 सिलेंडर काम करता था ये वाला, ये 2 सिलेंडर 3 सिलेंडर प्रॉपर काम नहीं कर रहे थे। तो ये हेड भी किसी ने किया है मगर मसला हल नहीं हुआ। चलो अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी क्लियर है।